तो फिलहाल गाइस यहाँ गाछ काटना था, गाछ छाते पर गिर जा रहा है, वो लेकिन पूरा ड्रोन लेकर जाते हैं, देखिए ऊपर खड़ा हुआ। है और इन्हें हैदरा से फंसा गया है, खाते पर नहीं गिरी उन्हें तो मैसेज और हैदरा राशि गाछ से जो लाइट काटे लगे मैसेज वाला है, बहुत जल्दी हो जाए। हैदरा लाइट है और उन्हें काटे उठा ले बचा है, कंप्लीट हैदरा आउट है।